अभी अभी तो हमारी एडमिशन्स हुई हैं, तो अभी से ग्रुप बना है हमारा। तो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, हमें मैम की ना तो आवाज़ सुनाई देती ना वीडियो क्लियर आती है। ऑडियो आती है तो वीडियो नहीं आती, वीडियो आती है तो ऑडियो नहीं आती, कुछ समझ में नहीं आता ऑनलाइन। जो हमारे नए स्टूडेंट आ रहे हैं उनको तो अभी ग्रुप ही अभी 5 जनवरी से बना है, तो वो क्या एग्ज़ाम देंगे। जो हमारी डेट शीट आई है फरवरी में वो कैंसिल की जाए और एग्जामिनेशन में थोड़ी बच्चों को सहूलियत मिले। विद्यार्थी परिषद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, विद्यार्थी परिषद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, एबीवीपी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जेके बोर्ड शर्म करो शर्म करो शर्म करो शर्म करो शर्म करो शर्म करो शर्म करो, साडा हक ABVP जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। We want justice, we want justice, we want justice, we want justice। मातरम मातरम वंदे मातरम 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 वंदे मातरम। We want justice। विद्यार्थी परिषद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, विद्यार्थी परिषद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, ABVP जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। Students power, nation power, students power, nation power। वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम। We want justice, we want justice, we want justice। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं अंचित शर्मा और आप सभी का रियासी अपडेट्स में स्वागत है। इस समय हम पॉलिटेक्निक कॉलेज रियासी के बाहर खड़े हैं और आपको बता दें कि यहाँ पे ABVP के कार्यकर्ताओं, कॉलेज के विद्यार्थियों द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। अपनी मांगों के समर्थन में नारेबाजी की जा रही है और हमारे साथ कॉलेज के विद्यार्थी हैं, उन्हीं से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। क्या नाम आपका है, कौन से सेम के आप विद्यार्थी हैं और किन मांगों को लेकर आज आप प्रदर्शन कर रहे हैं? जी, मेरा नाम सूक्ष्म शर्मा है, मैं 3rd सेम का स्टूडेंट हूँ, इलेक्ट्रिकल ब्रांच का। और हमारी जेन्युइन मांग है, हमारे कॉलेजेस नहीं लगे कोरोना की वजह से और क्लासेस भी नहीं लगी प्रॉपर, क्योंकि 2G पे ऑनलाइन क्लासेस लगाना पॉसिबल नहीं है। और कई सारे इशू को फैक्टर्स हैं जिनको देख के हम ये डिमांड रखते हैं कि जो हमारी डेट शीट आई है फरवरी में वो कैंसिल की जाए और एग्ज़ामिनेशन में थोड़ी बच्चों को सहूलियत मिले, राहत मिले। क्योंकि अभी जनवरी में ही कुछ बच्चों के जो फ्रेशर्स हैं उनके ग्रुप ही अभी बने और उन्हें पूरे चैप्टर का भी नहीं पता, अभी चैप्टर तो क्या, उन्हें सब्जेक्ट्स का भी नहीं पता कि उनके कौन से सब्जेक्ट्स हैं। तो इसी से रिलेटेड ऑनलाइन एजुकेशन हुई है या फिर 2G में वो सही से एजुकेशन प्राप्त नहीं कर पाए? देखो, टीचर्स तो अपना पूरा सहयोग दे रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि वो तो अपना काम बिल्कुल सही ढंग से कर रहे हैं, लेकिन उनका भी कोई कसूर नहीं, क्योंकि नेटवर्क ही यहाँ पे 2G या 4G तो बैन है। पिछले 1 साल से ज़्यादा समय हो गया, अभी तो आप भी जानते हैं। इसीलिए ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं हम हमारे बच्चों के फेवर में, सबकी प्रॉब्लम्स को देखते हुए। ऐसा नहीं है कि सब बच्चे ऐसे ही हैं, पढ़ने वाले भी हैं और सब पढ़ने वाले ही हैं, लेकिन सर्कमस्टांसेस ही कुछ ऐसे बन चुके हैं कि हम चाहते हैं ये डेट शीट कैंसिल हो। जो 4G रिस्टोर करने की भी मांग है। हाँ जी, हमारी अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर तो प्रॉब्लम ही है, कुछ भी देख लो ना। 4G तो ज़रूरी है एक स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट की लाइफ में एक वो अगर हाँ, इंटरनेट बहुत मैटर करता है। अगर उसको टीचर से कई बार होता है कि उसको टीचर की लैंग्वेज समझ नहीं आती है, तो वो नेट पे जाकर काफ़ी सारा ऐसा स्टडी मटेरियल पढ़ा जिसे वो और अच्छे से समझ सकता है। लेकिन जब नेट ही नहीं मिलेगा तो वो पढ़ेगा कैसे? और एक ही चीज़ को बार बार भी देख सकता है, लेकिन जब वो प्रोसेसिंग का गोला घूमता है तो वहाँ पे मन कहीं ना कहीं ख़राब हो जाता है और बंद कर दिया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल जी। तो आप क्या कहना चाहेंगे, क्यों नारेबाजी की जा रही है और क्या 2G पे शिक्षकों ने सही से नहीं पढ़ाया या फिर शिक्षा प्राप्त नहीं हो पाई क्योंकि स्पीड कम थी? शिक्षा प्रॉपर नहीं हो पाई क्योंकि हमारे टीचर्स ने तो अपना पूरा बेस्ट दिया कि हमें पढ़ाए, लेकिन हमारा इंटरनेट की वजह से अगर हम हमारी क्लास भी लेते हैं तो बीच में हमको अच्छे से ना जो वो पोर्ट्रे करना चाहते हैं हम, वो अच्छे से हमें दिख नहीं पाता, या तो हमारी स्क्रीन ब्लैंक हो जाती है जिसकी वजह से हम अच्छे से क्लास अटेंड नहीं कर पाते। और जो जैसे अभी बताया, जो हमारे नए स्टूडेंट आ रहे हैं उनको तो अभी ग्रुप ही अभी 5 जनवरी से बना है, तो वो क्या एग्ज़ाम देंगे। हम ये इसलिए ये चाहते हैं कि जो हमारी डेट शीट है वो आगे बढ़ाई जाए और या तो फिर जो हमें एग्ज़ाम में टेम्पटेशन है वो हमारी कम की जाए। तो इंजीनियरिंग में ऐसा देखा जाता है, चाहे डिप्लोमा डिग्री कुछ भी हो, कि प्रैक्टिकल वर्क काफ़ी बेहद ज़रूरी होता है। तो ऐसे में तो आपका प्रैक्टिकल वर्क हुआ ही नहीं होगा, तो जब आप इंजीनियर बनकर या फिर डिप्लोमा लेकर बाहर निकलेंगे तो क्या लगता है दिक्कतें आएंगी काम करने में आपसे? बहुत दिक्कत आएगी, क्योंकि आपको ही पता है इंजीनियरिंग में हम सिर्फ
थ्योरी नहीं पढ़ सकते, हमको प्रैक्टिकल वर्क भी करना पड़ता है, फील्ड वर्क भी करना पड़ता है, जो हम आज तक हमारा कभी हुआ नहीं है। और उसके बिना हम कैसे, अगर हमारा फ्यूचर क्या है उसके बिना, अगर जब हमने आज तक कोई वर्कशॉप हमने अटेंड ही नहीं करी है। तो कॉलेज खोलने की भी मांग रहेगी आपकी, क्या चाहते हैं आप कि कॉलेज खुले और यहाँ पे एजुकेशन आप ले सकें? जी बिल्कुल, हम चाहते हैं कि कॉलेज खुले, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस लेना पॉसिबल नहीं है। हमें ऑनलाइन कुछ समझ में नहीं आता, या तो ऑडियो आती है तो वीडियो नहीं आती, वीडियो आती है तो ऑडियो नहीं आती, कुछ समझ में नहीं आता ऑनलाइन क्लास। इरिटेशन हो जाती है। बिल्कुल जी। और क्लासेस अगर ऑफलाइन लगे, अगर डेली कॉलेज में आके अगर क्लासेस लगे तो ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत 50% तो समझ में आएगा हमको। और ऑनलाइन तो मुझे नहीं लगता पॉसिबल है हम लोगों के लिए। और हम तो अभी मतलब जनवरी के शुरुआती महीने में हमारा ग्रुप बने और हमारी क्लासेस शुरू हुए, और टोटल 2 या 3 क्लासेस लगी है, क्योंकि टीचरों को भी दिक्कत होती है ऑनलाइन क्लासेस लेना, उनके लिए भी पॉसिबल नहीं है। क्योंकि देखिए, आप नेट पे जाओ, आप ऑनलाइन क्लासेस के लिए जो ग्रुप बनाए जाते हैं वो कनेक्ट ही नहीं होती है क्लासेस। मैं कई बार मतलब क्लासेस ज्वाइन करने की कोशिश करता हूँ तो डिस्कनेक्ट हो जाता है, बहुत बार ऐसा होता है। तो सर ऐसे फिर आप देख लो। आप कौन से सेम के स्टूडेंट? सर मैं थर्ड सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ, इलेक्ट्रिकल ब्रांच में। जी जी, आप कुछ कहना चाहते हैं? जैसे मैं ये कहना चाहता हूँ, हमारे यहाँ के सिर्फ रियासी लोकल की बच्चे नहीं है, हमारे दूर दूर एरिया से भी बच्चे हैं। वहाँ पे अगर कोई भी जैसे वेदर भी ख़राब होता है तो वहाँ पे इंटरनेट चला जाता है, लाइट चली जाती है 10 दिन 15 दिन। तो वो लोग कैसे पढ़ेंगे जब उन्होंने क्लास ऑनलाइन भी अटेंड नहीं करी है? ऑनलाइन अटेंड करके भी फ़ायदा कुछ नहीं, क्योंकि हमें वहाँ पे कुछ समझ नहीं आता। पर वहाँ पे तो लाइट की भी दिक्कत है, वो भी चली जाती है 10 15 दिन लाइट चली जाती है, ना उनके फ़ोन चार्ज होते हैं, वो कैसे पढ़ेंगे? आज भी रियासी में सुबह से लाइट बंद है। हाँ जी, ये भी रियासी में भी सुबह से 6-6 7-7 घंटे लाइट बंद रहती है, तो क्या पढ़ेंगे बच्चे? तो छात्राएं भी हमारे साथ हैं, यहाँ पे प्रदर्शन में मौजूद हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। क्या मुख्य मांगे हैं आपकी कि कॉलेज खोल दिए जाएं और यहाँ पे आपको एजुकेशन दी जाए? हम चाहते हैं कि हमारे कॉलेज रेगुलर लगे और हमें स्टडी की जाए थोड़ी। ऑनलाइन जो एजुकेशन मिली है वो सही से नहीं हो पाई है? जी नहीं हुई है, अभी तो हमारी एडमिशन्स हुई हैं, तो अभी से ग्रुप बना है हमारा। तो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं, हमें मैम की ना तो आवाज़ सुनाई देती, ना वीडियो क्लियर आता है, कभी ऑडियो सुनाई देती, ना कभी वीडियो क्लियर। अभी तो बुक्स भी अभी मिली हैं हमें, तो इसलिए क्या पढ़ाई करनी। तो क्या मांग है, स्पष्ट तौर पे क्या मांग है आपकी कि कॉलेज खोल दिए जाएं अब? हाँ, कॉलेज खोल दिए जाएं, और ऑनलाइन क्लासेस तो कुछ समझ नहीं आती। ऑनलाइन क्लासेस में कुछ भी समझ नहीं आती, आप कुछ कहना चाहेंगे? अगर ये डिले नहीं होता तो हम कुछ सीख ही नहीं पाएंगे। ऑनलाइन क्लासों में तो कंप्यूटर साइंस है तो कुछ समझ नहीं आएगा। प्रोग्राम ऑनलाइन बना के दिखा रहे हैं जब क्लास चलती है, वैसे तो दिक्कत आती है नेट की, बट उसके बिना तो पॉसिबल नहीं है ना। तो जो आपकी डेट शीट अब निकली हुई है, क्या उसमें ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा या फिर कॉलेज में आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा? सर कह रहे तो हैं ऑफलाइन लिया जाएगा, बट हम चाहते हैं कि ऑनलाइन ही हो, क्योंकि पढ़ाया ऑनलाइन है तो ऑनलाइन ही होना चाहिए। तो अभी पूरी तरह से आप ऑनलाइन या ऑफलाइन तैयार नहीं है एग्ज़ाम देने के लिए, क्योंकि स्टडी जो है सही से नहीं हो पाई? यस, बिल्कुल भी तैयार नहीं है। प्रोग्राम ऑनलाइन बना के दिखाया, प्रैक्टिकल तो हमने बिल्कुल भी नहीं किए, तो ऑफलाइन एग्ज़ाम कैसे होगा? जी जी, शुक्रिया। ABVP के नगर रियासी के मंत्री आकाशदीप सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। प्रदर्शन विद्यार्थियों द्वारा किया जा रहा है पॉलिटेक्निक कॉलेज के बाहर, क्या कहना चाहेंगे, क्या मुख्य मांगे हैं इनकी? देखिए अंचित भैया, मैं आपको तो पहले इसमें बहुत ही धन्यवाद करूंगा कि आप हमारा अपना कीमती समय निकाल के हमारा प्रोटेस्ट कवर करने आए। तो मैं आपको ऐसे बता दूं कि जो हमारी मुख्य रूप से डिमांड्स हैं, कि जो आपको पता है कि जेके बोर्ड द्वारा एक अभी हाल ही में पहले उन्होंने एक अपना वो नोटिस निकाला, जिसमें उन्होंने बताया कि जो फर्स्ट और थर्ड सेम के एग्ज़ाम्स हैं वो फरवरी के एंडिंग में वो शुरू कर देंगे ऑफलाइन मोड पे। तो मैं उनको बता दूं जेके बोर्ड वालों को कि जो आपने ऑनलाइन क्लासेस ली हैं वो कितनी अच्छी क्लासेस ली हैं। मैं आपको अगर बताऊं कि मैं आपको ये दिखाऊंगा, ये एक पेज लोड हुआ है उनका क्लास का, आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो इस तरह से इंजीनियरिंग की पढ़ाई नहीं होती है। आपको पता है कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती है, प्रैक्टिकली वर्क उसमें बहुत ही अहमियत रखता है। और जो पूरी पढ़ाई उसमें कोई राजा रानी की कहानी होती नहीं है कि राजा वहाँ गया मर गया कहानी ख़त्म हो गई। जहाँ पे हमें डेरिवेशन सॉल्व करनी होती हैं, बड़ी सारी चीज़ें होती हैं। अगर मान लो अगर हमें एक डेरिवेशन का कुछ एक पॉइंट समझ नहीं आया तो मान लो हमें पूरी डेरिवेशन समझ नहीं आती है, तो उसके बिहाफ पे जो हमारे जो छात्र हैं किस तरह से एग्ज़ाम्स देंगे ऑफलाइन मोड पे। ये मैं डिमांड करता हूँ आज की हमारे जल्द से जल्द कॉलेज खोले जाएँ। अगर कोरोना काल में ही अगर आप इलेक्शंस करवा सकते हैं, डीडीसी चुनाव होते हैं, बिहार के चुनाव होते हैं, इतने बड़े बड़े जो हमारे नेता रैली करते हैं, वहाँ पे कोरोना नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि जो हमारे स्कूल कॉलेज खोलने से बच्चों में कोरोना फैलेगा। अब तो हमारे पास वैक्सीन का भी ऑप्शन है कि वैक्सीन भी आ गई। हमें डिमांड करते हैं जल्द से जल्द हमारे कॉलेज खोले जाएँ। और रही बात एग्ज़ाम्स की, अगर ऑनलाइन पढ़ाई हुई है तो हम ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की ही डिमांड करेंगे। अगर उनको ऑफलाइन एग्ज़ाम्स लेने तो ये डेट से जल्द इसको एक्सटेंड किया जाए, इसको फरवरी के बाद में लिया जाए। और हम ये जो मुख्य रूप से हमारी ये डिमांड है कि
वो पहले ऑफलाइन क्लासेस लगाएं, उन क्लासेस के बिहार पे जितना वो ऑफलाइन पढ़ाएंगे उसके बिहार पे एक एग्ज़ाम कंडक्ट करें, तो ताकि बच्चों को भी देने में आसानी रहे। और आज हमने एक जो हमारा कोई हम कहीं जो आक्रोश भरा प्रदर्शन नहीं था, आज हमने ये सिर्फ मेमोरेंडम देने आए थे, शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट था आज हमारा ये। तो मैं आपको बता दूं कि आज हम जो मेमोरेंडम एक अपने जो हमारे पॉलिटेक्निक के प्रिंसिपल साहब हैं, एक हम उनके नाम और एक हम जेके बोर्ड की जो सेक्रेटरी हैं, एक हम उनके नाम मेमोरेंडम बना के हम सर को दे रहे हैं। इनके बिहाफ से जो हमारा मेमोरेंडम है जेके बोर्ड तक पहुँचाए कि जल्द से जल्द इन बच्चों की डिमांड्स को सुना जाए। अगर ये बच्चों की डिमांड्स को नहीं माना जाता है तो हम इसका प्रांत लेवल पर हमारे इसका कड़ा विरोध करती विद्यार्थी परिषद। धन्यवाद। आप क्या कहना चाहेंगे? सर मैं यही कहना चाहता हूँ कि हमारी ऑफलाइन क्लासेस लगें, ऑनलाइन में इतना समझ नहीं आता क्योंकि नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत है। और यहाँ पे जैसा कि आपको पता है कि प्रैक्टिकल वर्क ही है सारा, तो हम ऑनलाइन कैसे वो कर पाएंगे। जी शुक्रिया। तो साफ तौर पे इन विद्यार्थियों की दो मुख्य मांगे हैं। एक तो जो डेट शीट इनकी निकाली गई है उसे एक्सटेंड किया जाए, इन्हें और वक्त मिले, और जो क्लासेस हैं वो कॉलेज में ली जाएं, ना कि ऑनलाइन क्लासेस ली जाएं, क्योंकि पूरे जम्मू कश्मीर में 2G सर्विस दी जा रही है 2 डिस्ट्रिक्ट को छोड़ के। रियासी में भी 2G सर्विस है, 4G सर्विस नहीं है। तो जो सही से इनकी एजुकेशन है वो ये प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और ये एग्ज़ाम देने के लिए इस समय तैयार नहीं है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। रियासी ज़िले की तमाम खबरों के लिए बने रहें रियासी अपडेट्स के साथ। वीडियो जर्नलिस्ट नरेश भगत के साथ मुझे दीजिए अनुमति। धन्यवाद।